नमस्कार छात्रों, मैं बीरबल साहू आप सभी का गणित शिक्षण की क्लास में स्वागत करता हूं। आज हमारा टॉपिक है गणित शिक्षण में गणित की प्रकृति। आज हमारा टॉपिक है गणित शिक्षण में गणित की प्रकृति। आज हम ये देखेंगे कि गणित की प्रकृति होती कैसी है, किस प्रकार इसकी प्रकृति हम निर्धारित करते हैं। ठीक है, वास्तव में ये कहा जाता है गणित एक ऐसा विषय है ना, गणित एक ऐसा विषय है जिसका जो गणनात्मक पक्ष होता है वो हमेशा सर्वमान्य माना जाता है। ठीक है ना, हम कह सकते हैं कि गणित एक ऐसा विषय है, एक ऐसा विषय है जिसका गणनात्मक पक्ष, कहने का मतलब जो कैलकुलेशन पार्ट होता है वो हमेशा क्या होता है, सर्वमान्य माना जाता है। ठीक है, कहने का अभिप्राय यह है हमारा कि हम जो बाकी विषय लेते हैं, बाकी विषय में हम क्या कर सकते हैं, बाकी विषय में हम विवेचना करते हैं, है ना। विभिन्न व्यक्तियों का जो है विचार वो विभिन्न होता है, अलग अलग होता है ना। अलग अलग व्यक्तियों का विचार अलग अलग होता है। वहां पे हम किसी एक के विचार से सहमत नहीं होते, सबका विचार क्या होता है, अलग अलग होता है। किसी के विचार से हम सहमत होते हैं, किसी के विचार से हम सहमत नहीं होते। लेकिन गणित में ऐसा नहीं होता। ठीक है, गणित में ऐसा नहीं होता। गणित के अनुसार जो भी इसमें समस्या का उत्तर रहता है वो उत्तर क्या रहता है, इसमें स्थिर माना जाता है ना, वो स्थिर माना जाता है। ठीक है, क्या कहा मैंने, समझ में आ रहा है कि गणित की प्रकृति ऐसी होती है ना। गणित एक ऐसा विषय है जिसका गणनात्मक पक्ष हमेशा क्या होता है, वो सर्वमान्य होता है। मतलब हमेशा उस गणनात्मक पक्ष को हम सही मानते हैं, है ना, एकदम करेक्ट माना जाता है, कह सकते हैं परफेक्ट माना जाता है। 100% तो नहीं है ना, 100% तो नहीं, लेकिन ये कह सकते हैं कि 95% मतलब 95%, 99% हम कह सकते हैं कि वो उसका जो गणनात्मक पक्ष है, जो कैलकुलेशन पार्ट है, वो क्या रहता है, सर्वमान्य होता है। सभी को उसके उत्तर को मानना पड़ता है। बाकी विषयों में ऐसा नहीं होता। जैसे हम यहाँ पे बात कर ले, सामाजिक विज्ञान की बात कर ले, इंग्लिश की बात कर ले, हिंदी की बात कर ले, इन सब चीजों पर क्या होता है, विज्ञान की बात कर ले, है ना। इन सब विषयों पे क्या होता है, इन सब विषयों पे अलग अलग व्यक्तियों के, अलग अलग छात्रों के विचार अलग अलग हो सकते हैं। सबके विचार एक समान नहीं हो सकते और सबका उत्तर और सबका निष्कर्ष जो होता है वो सभी के लिए क्या रहेगा, वो अलग अलग मिलता है। लेकिन गणित में ऐसा नहीं होता। गणित में क्या होता है कि गणित में हम क्या कहें, इस गणित में जो समस्याएं होती हैं, गणित की जो समस्याएं होती हैं उनका जो उत्तर होता है वो स्थिर रहता है। ठीक है, वो स्थिर रहता है। कहने का मतलब यह है, कहने का अभिप्राय यह है कि अगर मैंने गणित के माध्यम से किसी सवाल का या किसी व्यक्ति के प्रश्नों का मैंने जवाब दे दिया है, उसका उत्तर मैंने दे दिए, तो वो क्या होता है, गणित के अनुसार सर्वमान्य होता है और उसको सामने वाले व्यक्ति को भी स्वीकार करना पड़ता है। ठीक है, बाकी विषयों में ऐसा हम नहीं कर सकते। जैसे विज्ञान में हम कहें, विज्ञान में अगर तर्क वितर्क करें तो अलग अलग वैज्ञानिकों का तर्क अलग अलग होता है, अलग अलग छात्रों का तर्क अलग अलग होता है, अलग अलग मनुष्यों का तर्क अलग अलग होता है, अलग अलग शिक्षकों का तर्क अलग अलग होता है। सभी विषयों में यहाँ पे अलग अलग होता है। सबके अपने अपने विचार होते हैं और अपने अपने पक्ष होते हैं। ठीक है, वहां पे जो भी आंसर हमको मिलता है या जो भी उत्तर हमको मिलता है वो सर्वमान्य नहीं कहा जा सकता, उसको हम लोग सर्वमान्य नहीं कह सकते। किंतु जब गणित की बारी आती है तो गणित में हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम क्या करते हैं, उस पर हम तर्क वितर्क करते हैं, तर्क किया जाता है, वितर्क किया जाता है, उसका विश्लेषण होता है। उसके बाद लास्ट में जब उसका स्पष्टीकरण दिया जाता है तो उस स्पष्टीकरण के बाद हम उसका उत्तर निर्धारित करते हैं। इसीलिए गणित का पक्ष भारी होता है और गणित में जो उत्तर दिया जाता है वो लगभग सर्वमान्य होता है। ठीक है, ये होता है गणित की प्रकृति के लिए। आ रहा है समझ में क्या कह रहा हूं मैं। ठीक है, अब देखिए, अब जनरली हम कहें या नॉर्मली हम कहें, ठीक है, या सामान्य भाषा में हम कहें तो गणित की प्रकृति को परिभाषित कर पाना या बता पाना इतना संभव नहीं है, इतना आसान नहीं होता। मतलब अपार है वो, गणित अनंत और अपार है, इसलिए हम क्या है, उसकी विवेचना करना इतना आसान नहीं हो सकता, इसलिए हम नहीं हो सकता। फिर भी हम क्या करते हैं, इस पर चर्चा करते हैं। तो चलिए, इस पर हम चर्चा करने जा रहे हैं तो हम इसको दो भागों में बांट देते हैं। ये हमारा बांटा हुआ अपने हिसाब से, अपने अनुसार बांटा हुआ है। एक किसके अनुसार है, गणित की प्रकृति है दर्शन के अनुसार, और एक है गणित की प्रकृति, और एक है आपके पास गणित की प्रकृति के अनुसार। ठीक है, और क्या है, एक है आपके पास गणित की प्रकृति किसके अनुसार है, वो गणित की प्रकृति है वो क्या है, अपने पास सामान्य प्रकृति के अनुसार रहेगी। ठीक है, क्या क्या समझ में आया। देखिए, तो फर्स्ट कहता है ना, पहला कहता है आपके पास गणित की प्रकृति दर्शन के आधार पर। दर्शन के आधार पर कहने के मतलब अलग अलग दर्शन शास्त्र ही है, मनोवैज्ञानिक है,
इन्होंने क्या किया है, इन्होंने अपने अनुसार गणित को क्या किया है, उसकी प्रकृति बताई है अपने अनुसार, अपने मत अनुसार, अपने तर्क अनुसार, है ना। उन्होंने क्या किया है, गणित की प्रकृति को अपने अनुसार परिभाषित किया है, अपने शब्दों में उसको पिरोया है, अपने शब्दों में उसको बताया है। ठीक है, तो इसी आधार पर हम देखते हैं यहाँ पे फर्स्ट पहला टॉपिक कहता है आपके पास, पहला है कि गणित की प्रकृति दर्शन के आधार पर। दर्शन के आधार पर गणित क्या कहता है, तो देखिए पहला कहता है दर्शन के आधार पर गणित सामान्यतः समान समझी जाने वाली वस्तु में अंतर स्पष्ट करना तथा असमान दिखने वाली वस्तुओं में संबंध स्थापित करना। देखिए पहला क्या कहता है कि सामान्यतः समान समझे जाने वाली वस्तुओं में अंतर स्पष्ट करना, है ना। मतलब दर्शन शास्त्र में क्या होता है, दर्शन शास्त्री क्या कहते हैं कि एक समान दिखने वाली वस्तुओं में हम अंतर स्पष्ट कर सकते हैं। ये गणित में संभव है, गणित के अनुसार क्या है, ये संभव है। एक समान दो वस्तु अगर दिखती है, एक समान अगर दो वस्तुएं दिखती है तो उन दोनों वस्तुओं में हम अंतर स्पष्ट कर सकते हैं, दोनों में अंतर स्पष्ट कर सकते हैं। कहते हैं ना, जब हम विज्ञान पढ़ते हैं तो विज्ञान में कैसे बताया जाता है, विज्ञान में दोनों पक्ष रखा जाता है, दोनों में अंतर बताया जाता है ना, दोनों में अंतर बताया जाता है। दो वस्तु दी है, उन दोनों वस्तुओं में क्या है, अंतर बताया जाता है, और दोनों वस्तु में क्या रहती है, समानता बताई जाती है। मतलब असमानता और समानता दोनों बताई जा सकती है। तो वही क्या कहता है, वो किसके अनुसार होता है, वो गणित के अनुसार होता है। किसके अनुसार होता है, वो गणित के अनुसार। इसीलिए कहा गया है कि सामान्यता मतलब जनरली क्या होता है, जो समान दिखने वाली वस्तुएं होती है, जो समान दिखने वाली वस्तुएं होती है उसमें हम क्या बता सकते हैं, अंतर बता सकते हैं। ठीक है, उसी प्रकार कहा गया है आगे तथा असमान दिखने वाली वस्तुओं में संबंध स्थापित कर सकते हैं। मतलब जो वस्तु अलग अलग दिखती है उसमें भी हम क्या कर सकते हैं, संबंध स्थापित कर सकते हैं, रिलेशन बता सकते हैं, उसमें समानता दिखा सकते हैं। अंतर तो होता है, अलग अलग दिख रहा है। देखिए असमान कहने का मतलब दो वस्तुएं अगर अलग अलग दिख रही है तो उस वस्तुओं को हम क्या कर सकते हैं, उन वस्तुओं में हम समानता दिखा सकते हैं, दोनों में संबंध स्थापित कर सकते हैं, दोनों का रिलेशन हम बता सकते हैं। ठीक है, ये कहता है आपके पास दर्शन के अनुसार पहला तथ्य, है ना। पहला तथ्य हो गया, क्या कहता है पहला तथ्य आपको, कि समान दिखने वाली वस्तुओं में क्या हो सकता है, समान दिखने वाली वस्तुओं में हम गणित के अनुसार, है ना, गणित की सहायता से अंतर स्थापित कर सकते हैं, अंतर स्पष्ट कर सकते हैं। और वहीं पर असमान दिखने वाली वस्तुओं में हम क्या कर सकते हैं, असमान दिखने वाली वस्तुओं में हम संबंध स्थापित कर सकते हैं। असमान दिखने वाली वस्तुओं में हम क्या कर सकते हैं, संबंध स्थापित कर सकते हैं। ठीक है, देखिए अगला फिर क्या कहता है, दूसरा नंबर कहता है वस्तु की प्रकृति से संबंधित सिद्धांत का वर्णन करना। वस्तु से संबंधित सिद्धांत का, हाँ, वस्तु की प्रकृति से संबंध, है ना, वस्तु की प्रकृति से संबंधित सिद्धांत का वर्णन करना। कहने का मतलब हम क्या कर सकते हैं, कोई एक वस्तु लेते हैं, उसकी प्रकृति का पूरा निर्धारण किसके अनुसार कर सकते हैं, गणित के अनुसार हम उसका पूरा निर्धारण कर सकते हैं। ठीक है, गणित के अनुसार हम क्या कर सकते हैं, उस वस्तु का पूरा निर्धारण कर सकते हैं, उसका सिद्धांत बना सकते हैं, है ना, उसका कार्य विधि बना सकते हैं, है ना। सारी चीजें क्या है, वस्तु की प्रकृति के सिद्धांत का वर्णन करके हम बना सकते हैं। ठीक है, वस्तु के प्रकृति के अनुसार, वस्तु के प्रकृति के अनुसार मतलब वो जो वस्तु है उसकी प्रकृति कैसा है, कैसी है, उसका व्यवहार कैसा है, इन सब के आधार पर हम क्या कर सकते हैं, उसके सिद्धांत निकाल सकते हैं, उसकी कार्य विधि निकाल सकते हैं, और उसमें संबंध भी स्थापित कर सकते हैं, उसमें अंतर भी बता सकते हैं। ठीक है, यह होता है आपके पास वस्तु की प्रकृति से संबंधित सिद्धांत का वर्णन के लिए। ठीक है, तीसरा कहता है अनुभवी व, है ना, अनुभवी व मूल्यों को व्यवस्थित तथा परिष्कृत करना। यहाँ क्या कहते हैं, अनुभवी व मूल्यों को व्यवस्थित तथा परिष्कृत करना। ठीक है, तो क्या होता है यहाँ पे, मूल्यों को व्यवस्थित करना। गणित के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, अपने अनुभव को हम साझा कर सकते हैं, एक से दूसरे में साझा कर सकते हैं। अगला कहता है यहाँ पे मूल्यों को व्यवस्थित करना। मूल्यों को व्यवस्थित करना मतलब, है ना, मूल्यों को व्यवस्थित करने का मतलब क्या हो गया आपके पास, जो हमारे मूल्य दिए हुए हैं, मूल्य कहने का मतलब हमारे दैनिक जीवन में जो उपयोग होता है, जो घटाव जैसा भी हम उपयोग करते हैं, उसके अनुसार क्या कर सकते हैं, उसको हम व्यवस्थित कर सकते हैं। कहने का मतलब देखिए, आप क्या करते हैं, अंकगणित पढ़ते हैं, तो अंकगणित में हम क्या करते हैं, नंबरों को हम क्या करते हैं, जो संख्याएं उसको हम क्या करते हैं, उसका मूल्यांकन, उसको मूल्यों को क्या करते हैं, स्थापित करते हैं, या उसको क्या कर सकते हैं, एक समान बता सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि उसको व्यवस्थित कर सकते हैं, किसी नंबर श्रृंखला को व्यवस्थित कर सकते हैं। अगर आपके पास एक श्रृंखला दी है 3, 2, 1, 6, 5, 4 और ये 3, अगर इस टाइप से अगर आपके पास श्रृंखला दी है तो
इस श्रृंखला को हम क्या कर सकते हैं, गणित के अनुसार क्या कर सकते हैं, उसको व्यवस्थित कर सकते हैं। जैसे देखिए 1 2 3 4 5 6 हो गया। ये क्या हो गया, हमको मूल्यों के अनुसार या मूल्यों के हिसाब से क्या कर सकते हैं, उसको हम व्यवस्थित कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे जो अंक दिया है ये अंक सबके लिए अलग अलग होता है ना, इसका मूल्य अलग होगा है ना, इसका मूल्यांकन अलग कर सकते हैं, इसका मूल्यांकन अलग होगा, इसका मूल्यांकन अलग होगा। सभी अंकों का अपना अपना क्या होता है, एक मूल्यांकन होता है, अपना अपना एक क्या होता है, उसका मूल्य होता है, सब एक समान नहीं होते। ठीक है, देखिए आगे देखते हैं इसमें फिर क्या दिया है, प्रकृति के आधार पर गणित की प्रकृति। अब कहता है प्रकृति के आधार पर गणित की प्रकृति। ठीक है, इससे पहले हमने क्या देखा था, दर्शक के अनुसार देखा था। अब देखिए क्या देखते हैं, इसमें गणित के आधार पर गणित की प्रकृति देखते हैं। तो क्या कहता है, देखिए इसमें कहता है गणित की प्रगति के साथ अन्य विषयों की प्रगति जुड़ी है, क्योंकि गणित का प्रयोग हर विषय में किया जाता है। सामान्य सी बात है कि गणित की जब प्रगति होती है ना, जब गणित को क्या करते हैं, प्रगति की ओर लेके जाते हैं। गणित में जब भी हमारे पास नया शोध होता है, नया रिसर्च होता है, तो उस पर क्या होता है, वो सभी विषयों पर क्या करता है, वो सभी विषयों पर वो स्थापित होता है, या कह सकते हैं कि सभी विषय उस पर निर्भर करते हैं। ठीक है, जब भी हम क्या करते हैं गणित की प्रकृति में हम क्या करते हैं, जब भी हम क्या करते हैं गणित में कुछ नया लेके आते हैं, तो वो क्या है, सभी विषयों पर क्या करता है, सभी विषयों पर उसका प्रभाव पड़ता ही है। ठीक है, जब तक गणित की प्रगति होती है तब तक हम क्या करेंगे, तभी क्या होगा, हमारे पास अन्य विषयों में क्या होती है, प्रगति होती जाती है। अन्य विषयों में क्या होती है, प्रगति होती जाती है। सभी विषय किस पर निर्भर करते हैं, गणित पर। आप देख सकते हैं विज्ञान में है ना, रसायन शास्त्र में, भौतिक शास्त्र में है ना, हमारे पास जो खगोल शास्त्र है, सामाजिक विज्ञान है, पॉलिटिकल साइंस है, राजनीतिक शास्त्र है, इन सभी में हम क्या करते हैं, गणित का उपयोग करते हैं। और गणित का उपयोग होता है और समय के अनुसार, जब समय के अनुसार प्रगति करते जाते हैं, है ना, आगे हम क्या करते हैं, प्रगति होते जाती है, तो उन विषयों में भी क्या होता है, उन सभी विषयों में भी प्रगति होते जाती है। ठीक है, देखिए अगला कहते हैं आपके पास गणित विषय का ज्ञान आधार हमारी ज्ञानेंद्रिय है, जिन पर विश्वास किया जा सकता है, क्योंकि ज्ञानेंद्रिय द्वारा प्राप्त ज्ञान स्थायी व वास्तविक होता है। अब ये किसमें आता है, ये हम अगर देखें तो किसमें आएगा, प्राचीन काल में जो गुरुकुल वगैरह में है ना, जो गुरुकुल में हमको ज्ञान दिया जाता था है ना, गुरुकुल में जो पढ़ाया या समझाया जाता था गुरुओं द्वारा, वो उसके विषय में दिया जाता था। ठीक है, क्या करते थे, गणित के माध्यम से क्या करते थे, किसी छात्र के या छात्रों के है ना, सभी छात्रों के क्या है, ज्ञानेंद्रियों को क्या किया जाता, ज्ञानेंद्रियों को जागृत किया जाता था गणित के माध्यम से। जो पहले के महर्षि होते थे है ना, ऋषिगण होते थे, वो सब क्या करते थे, सभी छात्र छात्राओं के ज्ञानेंद्रियों को क्या करते थे, वो जागृत करते थे है ना। जब उनको जागृत करते थे तब क्या होता था, उससे छात्रों में एक आत्मविश्वास आता था, अंदर एक विश्वास आता था है ना, एक विश्वास आता था कि हम जो भी करेंगे या जो भी हम कर रहे हैं वो सत्य है, वो सही है ना, और वो सत्य है और सही है। ठीक है, तो अब उसके द्वारा जो प्राप्त था, उसके द्वारा जो मतलब कहने का मतलब जो ज्ञानेंद्रियों के द्वारा जो प्राप्त ज्ञान होता है ना, ज्ञानेंद्रियों के द्वारा जो प्राप्त ज्ञान होता है वो कैसा होता है, वो स्थायी और वास्तविक होता है। कैसे, देखिए अगर हम अपने ज्ञानेंद्रियों को जगाएं है ना, अगर हम अपने ज्ञानेंद्रियों को जगाएं तो उससे क्या होगा, हमारा मानसिक विकास होता है प्लस शारीरिक विकास होता है ना। शारीरिक विकास होगा, साथ में क्या होता है, मानसिक विकास होता है, जिससे हमारी जड़ चेतना जो होती है, जो चेतना होती है वो जागृत होती है। उसके अनुसार हम क्या करते हैं, किसी भी प्रश्नों का उत्तर देने के लिए हम तत्पर रहते हैं और उन सभी प्रश्नों का उत्तर हमारे पास होता है, और वो उत्तर क्या होता है, स्थायी होता है। और उस उत्तर को जब हम बनाते हैं और उस उत्तर को जब हम देते हैं तो हमारे अंदर एक विश्वास होता है कि हमने जो उत्तर दिया है, जो हमने वहां पे सवालों का जवाब दिया है, वो कैसा है, वो वास्तविक है और सही है, और वो क्या होता है, स्थायी होता है ना। देखिए मैंने बताया था ना, गणित में क्या होता है, आप सभी विषयों में क्या कर सकते हैं, सभी विषयों में जो विचार होते हैं सभी मनुष्य का अलग अलग होता है, लेकिन गणित एक ऐसा विषय है जहां पर उसका मान सर्वमान्य होता है, जहां पर उसकी वैल्यू क्या होती है, सभी के लिए क्या होता है, वो मान्य होता है। ये इसीलिए ज्ञानेंद्रिय में बताया गया है, क्योंकि ज्ञानेंद्रियों को हम किसके सहारे जागृत करते हैं, गणित के सहारे।
और उसके बाद जब हमारी ज्ञानेंद्रिय जागृत हो जाती है तो उसके बाद हम क्या करते हैं, किसी भी प्रश्नों का उत्तर देने के लिए हम तत्पर रहते हैं और हमारी मानसिक जो स्थिति रहती है वो बहुत अच्छी रहती है। उसके हिसाब से हम क्या कर सकते हैं, हमें जो ज्ञान प्राप्त होता है वो ज्ञान कैसा होता है, वो स्थायी होता है। ठीक है, मानसिक संतुलन अगर ठीक रहा है ना, मनुष्य का अगर मस्तिष्क ठीक रहा तो क्या होता है, वहां से हम जहां से भी हम ज्ञान प्राप्त करें वो ज्ञान क्या होता है, वो ज्ञान जो प्राप्त करते हैं वो ज्ञान स्थायी होता है और वो क्या होता है, वास्तविक होता है। ठीक है, स्थायी कहने का मतलब हम बोलते नहीं, वो ज्ञान का उपयोग हम कहाँ कर सकते हैं, अपने दैनिक जीवन में या फिर हमारे द्वारा जो नए नए कार्य करते हैं उसमें हम इसका उपयोग कर सकते हैं, है ना। और वो क्या हो जाता है वहां पे वास्तविक, क्योंकि गणित के द्वारा निकाला गया मान क्या होता है, लगभग या हमेशा हम कह सकते हैं वो क्या होता है, वास्तविक होता है। ठीक है, वास्तविक होता है। अब देखिए तीसरा क्या कहना है, गणित की सहायता से जीवन के अमूर्त प्रत्ययों की व्याख्या की जाती है व इसकी सहायता से अमूर्त को स्थूल में परिवर्तित किया जाता है। ठीक है, ये कहता है गणित की सहायता से हमारे पास जीवन की जो अमूर्त प्रत्यय है, अमूर्त जो प्रत्यय होते हैं उनकी क्या हम व्याख्या कर सकते हैं, है ना। उसकी सहायता से हम क्या कर सकते हैं, उसकी व्याख्या कर सकते हैं और उसको हम क्या कर सकते हैं, जो अमूर्त है उसको हम किसमें, स्थूल में क्या कर सकते हैं, उसको परिवर्तित कर सकते हैं। स्थूल में क्या कर सकते हैं, परिवर्तित कर सकते हैं। ठीक है, इसी प्रकार इसमें और क्या दिया गया है, देखिए इसी प्रकार वो कहता है कि गणित में प्रयुक्त पदों, अवधारणाओं, प्रत्ययों, है ना, ये सब किस पे आधारित है, ये सब गणित पर आधारित है। ठीक है, मतलब कहने का मतलब जो गणित में हम लोग क्या करते हैं, पद प्रयुक्त करते हैं, है ना, जो अवधारणाएं देते हैं, जो सूत्र देते हैं, जो संकेत आदि वगैरह देते हैं, किसके आधार पर दिया जाता है, ये सब हम किसके आधार पर देते हैं, ये सब हम गणित के आधार पर ही देते हैं। ठीक है, और क्या होता है, देखिए प्रकृति, मैंने कहा ना प्रकृति के आधार बता रहा है, तो और क्या होता है, गणित में हम मापन करते हैं, मूल्यांकन करते हैं, संख्याओं का गुणा भाग करते हैं, ये सब क्या है, गणित की प्रकृति आती है ना। ये सब क्या है, गणित की प्रकृति है और गणित की प्रवृत्ति होती है ना। गणित की प्रकृति भी है, उसकी प्रवृत्ति भी है कि जोड़ घटाना, मापन करना, है ना, उसका आकलन करना, है ना, आकलन करना, ये सब क्या है हमारे पास गणित की प्रकृति ही आती है। ठीक है, और इसका उपयोग हम कहाँ करते हैं, इसका उपयोग हम सभी क्षेत्रों में करते हैं, सभी विषयों में किया जाता है और सभी क्षेत्रों में करते हैं। मतलब हम दैनिक जीवन जो स्टार्ट करते हैं, दैनिक जीवन की शुरुआत जो हमारी दिनचर्या जो स्टार्ट होती है, दिनचर्या जो शुरू होती है वो गणित से ही स्टार्ट होती है, गणित से ही शुरू होती है। ठीक है, इसी प्रकार हम कह सकते हैं हम गणित में हम सामान्यीकरण करते हैं, उसका आगमन निगमन का प्रयोग करते हैं, है ना। गणित में हम क्या करते हैं, जो सामान्यीकरण के बारे में बताया जाता है, सामान्यीकरण बताते हैं, उसमें क्या है, आगमन निगमन का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है, आगमन निगमन का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, और ये कह सकते हैं कि गणित के माध्यम से हम जो भी निष्कर्ष निकालते हैं, तो हम क्या निकालते हैं, जो हमारे पास तथ्य होते हैं उन तथ्यों के आधार पर हम क्या करते हैं, उसका निष्कर्ष निकालते हैं। जो उद्देश्यपूर्ण होता है उसमें कुछ ना कुछ उद्देश्य छिपे होते हैं। मैंने क्या कहा कि जब भी हम क्या करते हैं, किसी तथ्यों के आधार पर हम क्या करते हैं, गणित की क्या है, अवधारणा बताते हैं या उसका निष्कर्ष निकालते हैं, तो वो क्या होता है, तथ्यपूर्ण होता है, उद्देश्यपूर्ण होता है, उसमें कुछ ना कुछ उद्देश्य निहित होता है। ठीक है, ये भी क्या होती है, गणित की एक प्रकृति होती है। और ये कह सकते हैं कि गणित हमारे पास क्या है, एक सार्वभौमिक विषय है। गणित हमारे पास क्या है, गणित हमारे पास एक सार्वभौमिक विषय है जो पूरा विश्व उपयोग करता है, जो पूरा विश्व अपने सभी क्षेत्रों में, है ना, अपने सभी क्षेत्रों में उपयोग करता है। अपने कह सकते हैं व्यवसाय में, उद्योग में, है ना, शिक्षा के क्षेत्र में, रिसर्च के क्षेत्र में, कहने का मतलब शोध के क्षेत्र में, इन सभी क्षेत्रों में क्या करता है, वो इस गणित का उपयोग करता है। ठीक है, और गणित का ज्ञान क्या होता है, गणित का ज्ञान हमेशा शुद्ध होता है, तार्किक होता है तथा क्रमबद्ध रूप से होता है। ये भी उसकी प्रकृति है। देखिए क्या होता है, वो गणित की जो प्रकृति होती है वो शुद्ध होती है, क्रमबद्ध होती है, तार्किक होती है और स्पष्ट होती है। देखिए हम जब भी कोई आंसर निकालते हैं, जब भी हम किसी प्रश्न का उत्तर देते हैं, वो क्या होता है, तर्कपूर्ण होता है ना, और उसका उत्तर जो होता है वो स्पष्ट होता है, अस्पष्ट नहीं होता, है ना, वो स्पष्ट होता है। ये भी क्या है, गणित की प्रकृति है। और अपनी प्रकृति के अनुसार अगर ये नया शोध लेके आए तो उस उत्तरों में थोड़ा सा परिवर्तन किया जा सकता है, उस उत्तरों में परिवर्तन किया जा सकता है। ये क्या है हमारे पास, ये गणित की प्रकृति है। ठीक है, और ये कह सकते हैं गणित की प्रकृति में जो प्रकृति के आधार पर है, गणित की सहायता से हम क्या कर सकते हैं,
गणित के आधार पर हम सारी समस्याओं का समाधान निकाल सकते हैं। सारी तो नहीं कहेंगे, लेकिन लगभग सभी समस्याओं का समाधान हम गणित के माध्यम से निकाल सकते हैं। ठीक है, गणित के माध्यम से हम निकाल सकते हैं। जो हमारे निजी जीवन में है, जो हमारे व्यावसायिक जीवन में है, जो हमारे शैक्षिक जीवन में है, इन सभी जीवन में हम गणित का उपयोग पर्याय प्रतिदिन करते हैं। ठीक है, डेली के डेली हम इसका उपयोग करते रहते हैं, इसके बिना हमारा काम नहीं चलता।